जहरीली सिरप ने ली बच्चों की जान। बच्चों के परिजनों से मिलने पहुंचे सीएम मोहन यादव। जी हाँ दोस्तों, खबर हमारी सामने आई है मध्य प्रदेश से, जहां बताया जा रहा है कि गलत सिरप पी लेने की वजह से, जो कि एक कफ सिरप थी, 11 बच्चों की वहां पे मौत हो गई और परिजनों की हालत बहुत ही ज्यादा बुरी थी। अब इसके बारे में वहां के सीएम को पता चला तो सीएम ने तुरंत उन अस्पतालों में भी जांच बैठाई, साथ ही साथ जो कंपनी थी सिरप की वहां पे भी जांच बैठाई है। कई डॉक्टरों के लाइसेंस भी रद्द कर दिए गए हैं और साथ ही साथ जो सिरप थी और जो उसकी कंपनी थी उसको भी बंद करवाने के लिए आदेश दे दिए हैं। साथ ही साथ वहां के जब परिजनों से मिले हो तो परिजनों से मिलकर बहुत ज्यादा परिजनों को भी समझाया है और साथ ही साथ उनका कहना है कि जो भी लोग हैं इनके पीछे और जो भी दवाइयां ये गलत बना रहे हैं इनके ऊपर सख्त से सख्त एक्शन वो लेंगे।